हेलो गाइस, हम सीपीसीटी में हिंदी टाइपिंग की लाइव टेस्ट लगा रहे हैं और इसमें कैसे हम स्पीड बढ़ाएं और कैसे सीपीसीटी आसानी से पास करें, इसके बारे में हम प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। तो आप देखिए कैसे करते हैं, कैसे स्पीड बढ़ाते हैं। परास्त, पराजय, पराजय, तुलसी, तुलसी, होता, खाली, चले, ने, पाँव, हिरासत, हिरासत, करनाल, करनाल, कारतूस, तीसरा, विजय, विजय, तुरंत, तुरंत, वंचित, वंचित, रहती, चलिए, वो, मारी, नाने, पलासी, पलासी, बाली, ताकत, तले, मिलने, मिलने, हाल, जी का, माना, जरूर, जरूर, रूप, काल, नती, जतन, नती, रहने, रहने, तेरहा, सिपाही, चुकानी, चुकानी, हालत, मानी, मानी, मुख, जिसमें, जिसमें जा, माने, जमाने, कोहिमा, कहते, कहते, जिसके, जिसके, ना, कलकत्ता, मंजूर, नींव, नींव, नेशनल, नेशनल, मिली, मिली, काली, काली, ताना, सत्ता, सेना, चलाने, चलाने, रुचि, सामना, सामना, राज, मोहन, मोहन, निशान, ताकी, ताकी, लालच, लालच का, मीज, कमीज, होली, होली, सीख, सीखने, सीखने, जाता, जाता, पहुँचा, मात्र, मात्र, किंतु, किंतु, कथनी, राम, राम, सामरिक, समारिक, मालूम, मालूम, हमलावर, हमलावर, मिलकर, मिलकर, वही, जनवरी, समस्त, समस्त, मंत्री, चूहा, ने, पहला, जिसने, विकास, विकास, नायको, नायको, प्लासी, पाती, पाती, कामान, मीर, लो, कोहनी, 16, 17, राज, मित्र, सामाजिक, मारा, तुरंत, पहली, जिसे लेकर, खान, कुमारी, शिकस्त, जमा, राजपूत, लाजपत, लाला, सल्तनत, लिख, खासकर, विश्व, जाने, सिक्के, कुचलने, जन्म, सन, सूरत, खुशी, कमीशन, रहते, नहाने, मेहनत, तोपो, मार्च, पानीपत, कीमत, रामावत, पूरी रात्रि, हालांकि, समाप्त, मिलते, चीयर्स, नमक, कमजोर,
कमज़ोर नमस्ते नमस्ते कहलाया शुरू शुरू चल लिए वाले वाले माने वास्तव बीपू रहता निशाने। देखिए दोस्तों, ये हमारी स्पीड आज की रही है 24.34 और गलत वर्ड कितने रहे हैं 5 वर्ड और सही वर्ड रहा है 143। ये स्पीड देखिए 25 ग्रोस स्पीड रही है हमारी कितनी 25 रही है दोस्तों। ठीक, और भी स्पीड बढ़ाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी हम कुछ दिनों के बाद कंप्यूटर की क्लास भी लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। हाय दोस्तों, हम CPCT हिंदी टाइपिंग के लिए टेस्ट लगा रहे हैं और इससे हम डेली प्रयास करेंगे और कैसे हिंदी में हमारी स्पीड बढ़े और ये प्रैक्टिस आपको बहुत ही कारगर रहेगी और डेली प्रयास से भी आपको आपकी हिंदी टाइपिंग में बढ़ोतरी होगी। ठीक है, चलो देखते हैं हम आगे। नापना नमकीन पति पीना जाती शाही पोर्क पनीर सोचना संतरे बहु चिकन लीजिए शनिवार मिर्च हमने मानते शिकायत जर्मन पीती चाचा कुर्सी रख जूते चूसना वजह निशान जानता खींचना सुन सीखा रुको खोना खाना मिल जर्मनी कमरा चिंता जान ला सीमित चित्र करती लहसुन मुमकिन परिचित खोजना परे रविवार प्यासी जा हासिल चोर विशाल सख्त लेते मक्खन केला चूहो विश्वास सामान पर प्रभा कितने नर्स सलाह रिक्त जानना हराते सोच पहुँचने कीजिए सवेरे चाची वक्त पक्का
जीरा प्याला रेलवे मिले जानवर पेरू पतला सुन पहचानना पे सत्ता कितनी मामूली हमला चाहिए प्रवेश सेम कितनी नुकसान मना यूनानी तुम करने चम्मच जापानी पवित्र तू पिता मेरी शक्ति प्रति तलाश स्पेन सोमवार चलते पुलिस खाता जरूरत कुत्ता सिखाते होती प्यासा नाश्ता हिरन का माया हमारा चाकू हल्का सजा सस्ती मिस्र चारों पहचान कल चिपकना चू नदी चुनती मानना करते रूसी बात में चोरी शांत जापान चालाक मालना खाती वहाँ जाते खो पहलू सूप चुराना सस्ता। ठीक है दोस्तों, देखिए स्पीड हमारी रही है बस 22-23 ही रही है। ग्रोथ स्पीड की बात करो ये 24 रही है, 24 ठीक है दोस्तों। और भी टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल में डेली प्रैक्टिस करते रहें और भी वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।